जय श्री राम, वंदे मातरम, भारत माता की जय। उपदेशाणा की तरफ से आप सभी को, सभी प्रिय साथियों को। मैं अभी रूम से एक्चुअली होटल में था मुंबई, तो मैं अंदर से कोशिश कर रहा था लाइव आने की, लेकिन सिग्नल कुछ प्रॉब्लम थी और मुद्दा कुछ इतना गंभीर है कि मैं कल तक के लिए इसको छोड़ना नहीं चाहता। तो मैं चाहूँगा कि अगले 2-4 मिनट में सभी साथी जहाँ से भी आप जुड़ जाएं जल्दी करके, और मैं अपनी बात शुरू करूँ। और जितने भी साथी देखिए, मैं सभी से कहूँगा कि कुछ अपने भाई फंसे हुए हैं बाहर की जेल में, तो सभी शेयर करें ताकि सभी के परिवारों तक ये मैसेज पहुंच जाए, उनसे संपर्क हो सके और मानवता के लिए आगे बढ़ाते रहें जितने भी सभी साथी हैं। क्योंकि मैं बार बार बोलता हूं कि अपने जो मुद्दे होते हैं वो धरातल से जुड़े होते हैं, और अपने से किसी के लिए कुछ भी थोड़ा बहुत हम कर पाएं, आप सभी की कृपा से, ईश्वर की अनुकंपा से, आप सभी के प्यार से, सहयोग से, बस इतना ही मैं करना चाहता हूँ। इससे ज़्यादा मेरी सोच भी नहीं है। तो बड़ा सीरियस मामला है, मैं आप सभी को अवगत कराऊंगा। तो जितने भी मेरे सभी साथी हैं तो वो आगे शेयर कर दें, जो भी ये साथी जुड़ रहे हैं। मोहित कुमार सोनी भाई हैं बेसिकली राजस्थान से, और अभी गुजरात में हैं। तो उन्होंने ही मुझे एक मामला बताया था, जो श्री राम जी वाला आप सभी ने देखा होगा, जो उनके नाम पर देसी बार खोला गया था, उसको बंद कराया है। सभी संगठनों के सहयोग से, सभी हिंदूवादियों के सहयोग से, सभी की अहम भूमिका उसमें रही। तो अभी जो मामला है, मैं आपको बताना चाहूँगा कि सऊदी अरब में पूरे हिंदुस्तान से करीब 2100 साथी हैं जो वहाँ पर काम करने गए हुए थे। किसी ना किसी चीज़ में उनको जो है एक्सीडेंट किसी से हुआ या किसी से जो भी हुआ, वो कभी जेल में बंद हैं। तो राजस्थान पत्रिका की मैंने एक न्यूज़ देखी, और राजस्थान पत्रिका ने जो बताया है कि 200 परिवार से, मतलब राजस्थान के करीब 200 जो लड़के हैं वो सऊदी अरब की जेल में इस समय सजा काट रहे हैं। तो मेरी मोहित भाई से बात हुई है। ITR के जरिए जो उनके परिवार के सदस्य हैं उनकी पूरी सूची मंगाई जा रही है, कहाँ से कितने लोग हैं, कितने लोग वहाँ कहाँ से फंसे हुए हैं, उनका पूरा ब्यौरा निकाला जा रहा है। और जैसे ही ब्यौरा आ जाएगा तो इस संदर्भ में मैं माननीय गृह मंत्री, विदेश मंत्री, इनसे मुलाकात करूँगा अगले सप्ताह दिल्ली में। हम उनसे टाइम ले रहे हैं क्योंकि एक सीरियस इशू है। एक प्रदेश से करीब 200 होना, 200 अपने साथी जो हैं बंद होना पूरे प्रदेश से, एक बड़ी मतलब शर्म की बात है। और मैं आपको ये भी बताना चाहता हूं कि उनको छोड़ने के लिए सऊदी अरब से, वहां की सरकार से या वहां की व्यवस्था जो डिमांड कर रही है, वो पर पर्सन 60 लाख रुपए मांग रही है। 60 लाख रुपए पर पर्सन, मतलब 60 लाख रुपए उनको चुकाओ और तब वहां से आओ। तो जो बेचारा यहाँ हिंदुस्तान से काम करने के लिए विदेश गया था पैसे के लिए, अपने परिवार के लिए, वो 60 लाख कहाँ से लेकर आएगा? इतनी बड़ी रकम अगर उनके पास 60 लाख होते तो वो बाहर क्यों जाते, क्यों विदेश जाते? हो उनको काम करने की आवश्यकता क्या थी? तो उनके परिवारजनों तक मेरी आवाज़ पहुंच जाए। और सिर्फ राजस्थान ही नहीं, पूरे हिंदुस्तान से जितने फंसे हुए हैं, जो बाहर फंसे हुए हैं, जितना मुझसे हो सकेगा मैं उतनी कोशिश करूंगा इस मामले को उठाने की और एम्बेसी तक ले जाने की, ताकि जो वहाँ अपनी एम्बेसी है सऊदी में, तो यहाँ से कांटेक्ट किया जाए, वहाँ तक ये बात पहुँचे। तो बस मैं यही कह रहा था आप सभी को कि राजस्थान की जो पत्रिका ने जो न्यूज़ निकाली है, 200 बताया गया है कि 200 साथी अपने सिर्फ राजस्थान के हैं जो वहाँ पर फंसे हुए हैं। 200 लोग सिर्फ राजस्थान के, और उनसे जो डिमांड की जा रही है वो 60 लाख की डिमांड की जा रही है। तो मेरा तो यही कहना है कि एक परिवार का अगर कोई बच्चा बाहर जाता है, चाहे वो ड्राइवरी करे, चाहे वो होटल में काम करे, चाहे वो कुछ भी करे, किसी के पास इतनी रकम हो, 60 लाख या करोड़ रुपया हो, तो वो बाहर क्यों जाए? वो बाहर जाने की उसको आवश्यकता ही नहीं है। तो मेरा सभी से यही कहना है कि इस पर मामले पर प्रकाश डालें। और मोहित भाई, मैंने आपको बताया कि अभी मेरी आपसे बात भी हुई और आगे भी बात करेंगे कि उनकी आप ITR मंगाइए, और ताकि उनका पूरा ब्यौरा निकल सके कि ये किस किस जगह से हैं, कहाँ से हैं। और मोहित भाई शायद आ गए हैं, मैं पिन कमेंट कर देता हूँ। हाँ, मैंने पिन कमेंट कर दिया है। तो इनका पूरा ब्यौरा निकाला जा रहा है, ये कहाँ से हैं, किस स्टेट से हैं, किस गांव से हैं, उनके परिवारजनों से मिला जाएगा। और उनके साथ एक टीम के साथ, 10-12 लोगों की टीम के साथ विदेश मंत्री जी और माननीय गृह मंत्री जी, इन सभी से मुलाकात करने का हमने प्लान बनाया है, और अगले सप्ताह इनसे मुलाकात हो जाएगी। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि आप सभी के कांटेक्ट में जो भी हो, जहाँ से भी हो, कोई जानकारी हो, मेरे मैसेंजर तक या जो इस पे नंबर है, अपने एक साथी का नंबर है, वहाँ तक पहुँचाए, व्हाट्सअप करें, जो भी हो सकता है। जितने भी फंसे हुए हैं कुछ आवाज़ उठा सकते हैं, क्योंकि वो तो वहाँ बंद है साथियों, वो वहाँ पर बंद हैं। अब हमें यहाँ से
हम थोड़ा बहुत जो हमसे कर सकते हैं वो करना पड़ेगा। यही मानवता है, यही इंसानियत है। और मैं ये भी बता दूं कि इसमें जो भी फंसे हुए हैं, जितने भी हैं, वो किसी भी मजहब से हों, मैं मजहब की बात नहीं करता, किसी भी मजहब से हों, वो हिंदुस्तानी हैं, वो भारतीय हैं, तो उन होने के नाते हमारा फर्ज बनता है उन सभी के लिए मैं आवाज़ उठाऊंगा। कोई नाम देखकर, सरनेम देखकर या मजहब देखकर नहीं। कुछ लोग कमेंट करते हैं, यहाँ गलत, तो मैं उनको बता दे रहा हूँ कि मैं इंसानियत के लिए, मानवता के लिए काम करता हूँ। हाँ, मैं अपने राष्ट्र की, धर्म की बात करता हूँ, लेकिन सभी को हक है करने का, तो मैं भी करता हूँ, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। जो सही लोग हैं उनके लिए मैं हमेशा, वो मेरे सर माथे हैं, हमेशा उनके लिए आवाज़ उठाऊँ। गलत लोगों का मैं ना साथ चाहता हूँ, ना साथ रहता हूँ, ना गलत लोगों की बात करता हूँ। तो आप सभी इस चीज़ को आगे से जितना हो सकता है शेयर कीजिएगा। और आपके संपर्क में कोई लोग हैं जो वहाँ फंसे हुए हैं, तो ज़रूर मुझे, जो मेरी इस आईडी पर नंबर है, इस पर व्हाट्सअप करें या मेरे मैसेंजर में आप उनका पता दें, ताकि मतलब कभी हो जाए, कांटेक्ट हो जाए और सभी से मिलना हो जाए। अब देखिए कुछ लोग यहाँ पर आ गए हैं। हाँ, शुभम कुमार केसरी भाई, मेरी विकास मंडल भाई से बात हो गई है, और तुमने भी एक अच्छा काम किया। जो दुकान थी वो कल मैं एसपी साहब से भी बात करूंगा वहाँ। वैसे विकास मंडल भाई की बात होगी, उसका नाम भी चेंज हो जाएगा, जिस नाम से वो दुकान खुली हुई थी। बस इतना थोड़ा जागरूक होने की ज़रूरत है, रहना चाहिए। अपने अपने लेवल पर जितना हो सकता है उतना करने की कोशिश करते हैं। और जो मैटर कोई अर्जेंट हो, आप मुझे मैसेंजर में दे सकते हैं। वैसे मैसेंजर में बहुत सारे मैसेज आते हैं, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करता हूँ कि जवाब ना दे पाऊँ, लेकिन जो समस्याएं हैं, जो मुझ तक पहुँचते हैं मैसेज, उन पर मैं थोड़ा ध्यान दे पाऊँ, ध्यान दे लूँ। बस मैं इतना ही चाहता हूँ। और मैंने जैसे स्पष्ट कर दिया है कि अगले सप्ताह हम ये पूरा ITR मंगाने के बाद कि राजस्थान के किस जगह से हैं, या इंडिया के, अपना हिंदुस्तान के और प्रदेश से भी जो लोग होंगे, अगर उनका भी डाटा आता है, उनका भी हमें पता चलता है, तो उसके लिए भी हम मतलब सभी का पूरी लिस्ट तैयार करके हम गृह मंत्री जी और विदेश मंत्री जी से अगले सप्ताह मुलाकात करेंगे और रिक्वेस्ट करेंगे कि वहाँ की एम्बेसी में कांटेक्ट किया जाए, और जो उनसे 60 लाख की डिमांड की जा रही है छोड़ने के लिए, उस पर कोई बातचीत हो। एक रास्ता कोई अगर बनता है तो वो निकाला जाए, बीच का रास्ता जो भी बनता है कोई यहाँ से हो, कि किसी बेचारे के पास, मुझे तो नहीं लगता कि जो परिवार से वहाँ गए होंगे उनके पास 60 लाख रुपया वहाँ की सरकार को देने के लिए होगा, सऊदी की सरकार को देने के लिए। तो मुझे तो ये नहीं लगता है, क्योंकि इनकी इतना पैसा, मैं बार बार बोल रहा हूँ, इतना पैसा अगर होता तो जो है उनको बाहर जाने की कोई आवश्यकता नहीं थी, कोई ज़रूरत नहीं थी बाहर जाने की। तो मैं बस जो उन जिन परिवारजनों तक मेरी आवाज़ पहुँच रही हो, मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि मैं आप सभी के साथ खड़ा हूँ। आप बेफिक्र रहें, जितना हमसे होगा उतना हम करने की कोशिश करेंगे इस मुद्दे पर। और ITR मांग ली गई, उस पर अपना जो काम हमें करना है उस पर हम अपना काम कर पाएंगे साथियों। और जितने 200 मैं आपको दिखाना चाहूँगा, आप सभी मेरे पास इसका दूसरे कैम दिखाना चाहूँगा मैं, 1 मिनट आप देखिएगा, जो राजस्थान पत्रिका ने खबर दी है। सिग्नल प्रॉब्लम है कुछ, लेकिन फिर भी मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप देखिएगा। सऊदी अरब की जेल में फंसे प्रदेश के 200 लोग, ये राजस्थान पत्रिका ने खबर निकाली है। और वहाँ की सरकार द्वारा अब इनसे 60 लाख रुपए की डिमांड की जा रही है। मैं आपको कमेंट में भी पोस्ट करूंगा। कश्यप त्रिवेदी जी, मैं आपको जोड़ना चाहूंगा, अगर आप USA से हैं, अगर आप जुड़ सकते हैं तो जुड़िए एक बार। कश्यप त्रिवेदी जी, मैं आपको रिक्वेस्ट भेज रहा हूं, अगर आप फ्री होंगे तो मैं आपको रिक्वेस्ट दे रहा हूं, आप जुड़िए एक बार। रिक्वेस्ट दी है मैंने आपको। राम, हेलो, जय श्री राम जी, त्रिवेदी जी। जय श्री राम, जय श्री राम। कैसे हो भाई? लाइट ऑन कीजिए अपनी। अच्छा, लाइट ऑन कर लेता हूँ। जी, कैसे हो? बस बढ़िया हूँ, आप कैसे हैं?
बस सही है, अभी अभी जॉब पर से आए। अच्छा, आप यूएसए में हैं इस समय? यूएसए में, शिकागो। शिकागो। अच्छा, आप वहाँ की लिखा है ना, आई एम वर्किंग विद शिकागो पुलिस डिपार्टमेंट। यस। कैसे हो? मैंने आपका अभी अभी देखा, वो आप लाइव चल रहे थे, मैंने अभी अभी आपको देखा, बहुत अच्छा लगा। जी जी। आप सोसाइटी के लिए बहुत अच्छा काम कर रहे हो, तो चलो बहुत अच्छी बात है। और बिल्कुल आपको बिल्कुल। इसके लिए जी कुछ जी। भी हेल्प या कुछ भी चाहिए तो जी जी। प्लीज मुझसे कांटेक्ट करिएगा, मेरा नंबर मैं आपको छोड़ देता हूँ। हाँ, आप मुझे मैसेंजर में तो छोड़ मेरे दीजिए।